फर्स्ट ऑफ ऑल आपने कैपकट को ओपन करना है, क्रिएट ऑब्जेक्ट, देन आपने वीडियो ऐड करनी है और फिर आपने पिक्चर्स ऐड करनी है प्लस के आइकन को क्लिक करके। आपने अपनी कोई सी भी 4 पिक्चर्स को सिलेक्ट करना है। फिर पिक्चर सेलेक्ट करने के बाद आपने फर्स्ट पिक्चर को सिलेक्ट करना है और इसे आपने एडजस्ट करना है फुल स्क्रीन पे। इसी तरह सब पिक्चर्स को एडजस्ट करना है। नेक्स्ट स्टेप ये है कि आपने म्यूज़िक ऐड करना है, फिर ऑडियो के बटन को क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट करना है म्यूज़िक, और फिर आपने अपनी पिक्चर्स को सिलेक्ट करना है, स्टाइल के बटन पे क्लिक करना है और देन आपने 3D जूम इफेक्ट को क्लिक करना है। इसी तरह आपने 3D जूम इफेक्ट को सब पिक्चर्स पे ऐड कर लेना है। ओके, फिर इसी तरह आपने ऐड कर लेना है सब पिक्चर्स पे 3D जूम इफेक्ट को। फिर आपने अपनी पिक्चर को सिलेक्ट करना है और इसे एडजस्ट करना है म्यूज़िक पे। फर्स्ट पिक्चर की टाइमिंग है 2.0, देन 1.9, देन 1.7 एंड देन 2। ट्रेंड के मुताबिक ये पिक्चर्स की टाइमिंग है इस म्यूज़िक पे। और फिर अब हम देखेंगे फाइनल रिजल्ट्स, वो कुछ यूँ हैं। अपने हर स्टेप को फॉलो करना है और अपनी ट्रेंड की वीडियो को बना लेना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग, लाइक, सब्सक्राइब माई चैनल। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।